आखिर इंसान को हिचकी क्यों आती है? आप सोच रहे होंगे कि आपको कोई याद कर रहा है इसीलिए आपको हिचकी आ रही है, पर मैं बता दूं कि आप गलत हैं। एक्चुअली जब हम लोग तेजी से खाना खाने लगते हैं और हमारे दिमाग में भी कुछ और ही बातें चलने लगती है, तब हमारा डायफ्राम अच्छे ढंग से काम नहीं करता और उस समय जब भी कोई व्यक्ति सांस लेता है उसी समय डायफ्राम झटका देने लगता है, जिस कारण हिचकी आने लगती है। तो आप जान ही गए होंगे कि हिचकी हमें डायफ्राम की वजह से आती है, ना कि किसी की याद करने से।